अमेजिंग कटता है एक दूसरे से, बहुत खतरनाक वाला कटता ही है बंदा। अमेजिंग अमेजिंग ये वाला बहुत ही ज्यादा खतरनाक, बहुत ही खतरनाक। ये बंदा नेक्स्ट लेवल का है भाई, ये बंदा नेक्स्ट लेवल का आवाज करता है। बहुत खतरनाक साउंड होता है, बहुत खतरनाक साउंड होता है। पटाखा फोड़ने की